बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की रेसिपी में हम बनाएंगे सीख कबाब। तो उसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए चिकन। मैंने यहाँ पे लिया है 1.5 पाव। आपको चाहिए 1 नींबू का रस और 2 से 3 चम्मच आपको चाहिए बेसन। 3 से 4 चाहिए कुटी हुई सब्ज़ मिर्च। एक छोटे साइज़ का चाहिए प्याज, इसको भी मैश कर लिया है। 1 चम्मच चाहिए आपको लहसुन, 1 चम्मच अदरक का पेस्ट, 1 अंडा, ये आपको चाहिए सब्ज़ धनिया। और स्पाइसेस में चाहिए ज़ीरा 1 चम्मच, लाल मिर्च 1 चम्मच, हल्दी आधी चम्मच, नमक हस्बे ज़रूरत और काली मिर्च 1 चम्मच। सबसे पहले लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे अपना चिकन, अदरक का पेस्ट, सब्ज़ मिर्च, प्याज, सब्ज़ धनिया, अंडा, स्पाइसेस, बेसन, लेमन जूस। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्सचर मेरा बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसके सीख कबाब बनाना स्टार्ट करते हैं। सीख कबाब बनाने के लिए चिकन मेरा बिल्कुल तैयार है। अब अगर आपके पास सीख नहीं है तो कोई इशू नहीं, आप कोई भी इस तरह का प्लेन चम्मच ले लें। उसके साथ आप थोड़ा सा चिकन लें और इसके ऊपर लगाते जाएं और अपनी सीख कबाब तैयार करते जाएं। सीख कबाब मेरे बनकर बिल्कुल तैयार हैं। अब जल्दी से इनको फ्राई करते हैं। कढ़ाई में लेंगे ऑयल और इसको तकरीबन मीडियम फ्लेम पे गरम करेंगे और उसके बाद इसमें अपने कबाब डाल देंगे। सीख कबाब मेरे बिल्कुल फ्राई हो चुके हैं। अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे।